कनाडा की, जहां पर मुस्लिम फैमिली के खिलाफ नफरत अंगेज वाकया पेश आया। ओंटारियो में 20 साला ट्रक ड्राइवर ने पाकिस्तानी निजात मुस्लिम खानदान के 4 अफराद को नफरत की बिना पर कुचल दिया और इन मरने वालों में 3 खवातीन समेत 4 अफराद शामिल हैं। पुलिस ने कत्ल और इक़दाम कत्ल के जुर्म में हमलावर को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस का कहना है कि हमलावर ने पाकिस्तानी निजात खवातीन समेत 3 अफराद को निशाना बनाया और मुसलमान होने की वजह से उनको निशाना बनाया गया। कनाडा के वजीर आजम ने इस वाक़े की शदीद मजम्मत की है। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि नफरत अंगेज और नस्ल परस्ती जैसे वाक़यात के लिए कनाडा में कोई जगह नहीं है। बिल्कुल जी, और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि मुतासरा फैमिली के अहल खाना से अफसोस और दिली ताज़ियत भी उन्होंने की।